एक सेकंड बस। वो तो नहीं दर्द हो रहा है। हाँ जी बताइए। सर्वाइकल पेन हो रहा है ओके, नेक में और बैक में बहुत पेन है पूरा बैक में। कब से दिक्कत है आपको? मुझे तो काफ़ी साल से, लेकिन मुझे जैसे थेरेपी कराती हूँ, एक्सरसाइज करती हूँ तो ठीक हो जाता है। और किस टाइप की थेरेपीज करा चुके हैं आप? वाइब्रेट और मस्कुलर जो थोड़ा सा एक्टिविटी वाली होती है, और थोड़ा सा जेल वेल लगा के जो हाथ से मसाज करते हैं, और एक्सरसाइज। ओके, तो कितने टाइम से दिक्कत है आपको? मुझे हो गए 5-6 साल हो गए। कोई चोट लगी थी, कभी गिरे थे आप? नहीं, चोट तो नहीं लगी थी, पर मुझे अचानक से हो गया था, पता नहीं क्यों। एक तो मुझे डिप्रेशन था पहले बहुत ज़्यादा, तो डिप्रेशन की वजह से मेरे को डॉक्टर बोलते हैं शायद इसलिए आपको सर्वाइकल हो गया है। ओके, माइग्रेन था भी, माइग्रेन डिप्रेशन दोनों था, तो शायद उसकी वजह से आपको। तो अभी भी है क्योंकि आपको? मैं लेटी रहती थी, कोई एक्टिविटी नहीं करती थी, फ़ोन को ज़्यादा देर यूज़ करती थी। मुझे डॉक्टर ने यही बोला कि फ़ोन ज़्यादा यूज़ कर रहे हो आप, शायद इसलिए आपको हुआ है। ओके ओके, तो ये आपको कोई चोट नहीं लगी कंफर्म है? चोट तो नहीं लगी। कभी कोई चोट या चोट कभी झटका? बचपन में लगे, वो बहुत बारी मतलब गिरते पड़ते नहीं, ऐसा कोई सीवियर ऐसा तो नहीं कि कॉलर पहनना पड़ा हो कभी आपको? नहीं, कॉलर पहनना पड़ा था, वो सर्वाइकल के बाद। उससे पहले कभी नहीं हुआ? नहीं, कमर सीधी करो। तो मुझे चेस्ट पेन है थोड़ा सा, इसलिए थोड़ा डर भी लग रहा है, थोड़ा जोर से झटका होगा। नहीं, झटका कुछ नहीं, सिर्फ चेक कर रहे हैं। हाँ ठीक। कमर सीधी कीजिए, पेट अंदर खींचिए, शोल्डर लूज। ये पेन आपको राइट में लेफ्ट में? दबाने से यहाँ पेन है, यहाँ पेन है? यहाँ पे नहीं है, क्योंकि मैं बहुत देर से एक्सरसाइज कर कोई रही हूँ। पेन किलर खा के? हाँ, पेन किलर भी खा रखी है मैंने। कब खाई थी लास्ट? कल गई थी ना, मैंने सूरी हॉस्पिटल पे गई थी, तो मुझे सारी मेडिसिन दी थी उसकी सर्वाइकल। आज तो नहीं खाई ना? खाया है आज मॉर्निंग में। यहाँ यहीं दर्द है इधर। ये दबाने से पेन है? हाँ। साइडों में कोई पेन नहीं आ रहा? यहाँ है, हल्का है। कहाँ ज़्यादा पेन है? इस साइड ज़्यादा है, इस साइड, यहाँ वाली मसल्स में। नहीं, ये जो मैंने प्रेशर आपको दे रहा हूँ, यहाँ पेन है लेफ्ट में? अभी तो नहीं हो रहा। ये यहाँ हो रहा है, यहाँ यहाँ नहीं है? हो रहा है दोनों तरफ, ऐसे चक्कर दोनों सा तरफ आना। बराबर है? हाँ, और इनको ना ऐसे चक्कर आना, वॉमिट फील होना, ऐसे ऐसे भी बोल रहे हैं। वो तो सर्वाइकल है ना, तो ये स्पॉन्डिलाइटिस जो इसकी नेक्स्ट स्टेज है। ओके। तो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस जब स्टार्ट होता है तब वॉमिट जैसा फील होता है, और जब कंफर्म हो जाता है तब वॉमिट भी आएगा, चक्कर भी आएगा। ठीक है। अभी वॉमिट आती तो नहीं होगी? नहीं। सिर्फ फील होता है? सिर्फ फील होता है। हाँ, तो ये स्टार्टिंग है स्पॉन्डिलाइटिस की। स्टार्टिंग में जब हुआ था तब होता था। हाँ, यहाँ पे दोनों साइड है? नहीं, कहाँ पेन है, राइट लेफ्ट? यहाँ नहीं, मुझे यहाँ पे सिर्फ होता सेंटर है। में पेन है? ये प्रेशर देने से कोई पेन नहीं है? नहीं, थोड़ा सा भी नहीं है? नहीं, इसलिए ये पेन है? हाँ, ये थोड़ा सा पेन है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि पीछे यहाँ बैक पेन है? के। ये पेन हाँ, है? ये बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। इसको तो दबाते जान निकल जाती है, जाते ठीक है, यहाँ पे? हाँ, पेन है। यहाँ? हाँ, पेन है? हाँ, मतलब पूरा इसमें यहाँ पेन है? बहुत बहुत गंदा लग रहा है, वॉमिट फील होता है। ये इधर कोई पेन है? हाँ, है। इसमें? हाँ, वही वॉमिटिंग वाला। ये सब में पेन है? हाँ, ये सब में, यहाँ तक है, इधर ये में, यहाँ इधर। ठीक, छोड़ दीजिए। ये राइट लेफ्ट कोई पेन है आपको दबाने से? ये जॉइंट में, हाँ, बहुत ज़्यादा। जो मैंने प्रेशर दे रहा हूँ ये बताइए बस। हाँ, यहाँ पेन है? पेन है। दोनों साइड है? हाँ, बराबर है दोनों साइड? हाँ,
ऐसे पेन है, रेस्ट है? अभी पेन नहीं है, ये पेन नहीं है। कल था, क्योंकि मैंने आज पेन किलर खाई है ना, कल था इसमें मसल्स। पेन किलर खाइए तो सब जगह पेन जाएगा, एक जगह नहीं जाएगा। ऐसे कोई दिक्कत? हाँ, कहाँ दर्द आ रहा है? यहाँ जॉइंट में आ रहा है। जॉइंट में आ रहा है? हाँ, एक तो लॉकडाउन वगैरह तो कोई एक्टिविटी नहीं होती जिससे ये फ्री है? हाँ, ये ठीक लग रहा है। इतना टाइट नहीं है। हाँ, वो टाइट है, वो ये फ्री है थोड़ा सा इधर। और ये आपका राइट फ्री है, लेफ्ट में ये ज़्यादा। हाँ, शोल्डर लूज। ये इस साइड पेन आ रहा है, ये चेस्ट की तरफ होता हुआ। हाँ, ये पेन इधर आ रहा है, आगे चेस्ट में आ रहा है। मेरे बैक में पेन है। बैक में कहाँ पेन आ रहा है अभी? इधर इधर ये सेंटर में आ रहा है। बिल्कुल सेंटर। और अभी? अभी नहीं है। अभी नहीं आ रहा। ये सेंटर में आ रहा ये है। सेंटर में है। ये कोई पेन नहीं आ रहा। नहीं, ये सेंटर में जो है ना, बस वो बहुत पेन है। ये कोई पेन आ रहा है? हल्का, बहुत हल्का। हाँ, उससे हाँ हो रहा है। ये राइट पेन है, लेफ्ट पेन है? दोनों ही पेन हो रहे हैं। ज़्यादा कहाँ पे है? लेफ्ट? हाँ, यहाँ ये कोई दर्द है? ये बहुत कम होता है, रेयर होता है, ये इतना पेन नहीं है। यहाँ पे? हाँ, यहाँ हल्का सा पेन है। टाइट करो और टाइट करो, इस मसल को फील करो। हाँ, दर्द है हाँ, बहुत। एक इसमें सेकंड दर्द टाइट है। रखो इसको। ये दर्द आ रहा है? अब नहीं आ रहा। नहीं आ रहा। ये भी नहीं आ रहा होगा? नहीं, ये भी नहीं आ रहा होगा? नहीं, और नहीं। ये वाला आ रहा है अभी? राइट लेफ्ट वाला गया? हाँ, कभी कोई दिक्कत, गायने प्रॉब्लम कोई? फाइब्रेट को। फाइब्रॉइड है? हाँ। तो कोई सर्जरी वगैरह हुई भी है? नहीं, मेरा अपॉइंटमेंट दिया वो भी मैंने कल का, और अभी मुझे डिलीट है। ओके, ठीक है। यहाँ कोई दर्द आ रहा है अभी? नहीं। ये? हाँ, ये क्योंकि इसी इधर? नहीं। यहाँ पे लेफ्ट में कोई दर्द नहीं, राइट में है। हाँ, यहाँ कौन सा डे है? ये तो मेरे को पेन है। वो मुझे बहुत लाइटली होता रहता है, मतलब रेगुलरली। पीरियड्स में क्या होता है? मुझे पहले तो पेन बहुत होता है, ठीक है, फिर उसके बाद ठीक से पीरियड नहीं होता, फिर होता है तो सडनली बहुत ज़्यादा होता है, इतनी मतलब कि हालत खराब होने ब्लीडिंग वाली, ज़्यादा होता है? हैवी फ्लो होता है बहुत ज़्यादा। अच्छा, इसमें गांठें भी आती हैं काली? हाँ जी। ओके, क्या साइज क्या रहता है गांठों का? वैसे साइज नहीं, मतलब बड़ी गांठें होती हैं, छोटी गांठें होती हैं? गांठें नहीं होती, वो थोड़ा Clots आते हैं। क्लॉट्स आते हैं। हाँ, गांठें नहीं गांठें नहीं आती हैं। पीसेस ठीक है। रहती हैं। ठीक है, तो कितने रोटेशन क्या है, कभी जल्दी भी आ जाता है? 20-22 डेज में आ जाता है। 20-22 डेज में। कितनी एज है आपकी? मेरी 35। 35। ओके, तो ये फाइब्रॉइड कितने टाइम से है? मुझे रिसेंटली लास्ट ईयर पता चला था, अगस्त में। ओके, अगस्त में पता चला था लास्ट तो ईयर। गायने तो का क्या? मुझे बोला कि दवाइयों से शायद हो जाए, लेकिन मेरे को अब मैं बहुत ज़्यादा झेल रही हूँ उसे, तो मैं अब इसको वो करा रही हूँ। क्या नाम था वो? सर्जरी का जो लास्ट तो क्या वाला। रिमूव करा रहे हैं यूट्रस? हाँ, मैं नहीं हाँ। रिमूव नहीं करा रही, सिर्फ वो सर्जरी से अच्छा, उसको क्लीन कर उसका देंगे। इतना साइज नहीं है, बस उसको रिमूव करवा दूंगी मैं। और है भी सिर्फ 2 ही, तो मुझे ऐसा कुछ ज़्यादा, वो कहते हैं कि बहुत ही इजीली वो होता है प्रोसेस, सिर्फ 24 आवर्स लगते हैं। ओके। उसी दिन के दिन पे जो जाता है उसके चांसेस भी बहुत अच्छे होते हैं, तो बहुत अच्छा होता है वो। कोशिश करो पकड़ने की। दर्द आ रहा है कहीं? ये आपका इजी है, हाँ, आपका राइट शोल्डर में ठीक से पकड़िए। ये वाला थोड़ा प्रॉब्लम है। हाँ, एसिडिटी का प्रॉब्लम है। आज मेरा नहीं हो रहा था पीरियड, आज मैं रोई, मेरे रोने से हो गया। क्या? सिर्फ रोने से। यूरिन में बर्निंग? यूरिन नहीं, वो ब्लड क्लॉटिंग, मतलब वो एक फाइब्रेट इतना मेरे को मतलब प्रॉब्लम दे रहा है कि इसलिए मुझे अब उसको
उसको कराना पड़ेगा। यहाँ पे ये हाँ ये अजीब सा लग रहा है। नहीं पेट में क्या फील हो रहा है? डकार जैसा फील हो रहा है? नहीं दर्द हो रहा है। बस बस बस। दर्द हो रहा है। राइट लेग उठाओ ऊपर, राइट वाला ये वाला। उठाइए, पूरा उठाइए, मोड़ना नहीं है घुटना, नीचे उठाओ, नीचे। इसमें दर्द है, इसमें दर्द है। हाँ जी, दर्द तो होगा। वजन का दर्द लग रहा है या फिर ठीक है, ठीक है। दर्द हो रहा है सर? ये दर्द हो रहा है कोई? बहुत पहले जितना नहीं है, कम हुआ है? बहुत हल्का है। हाँ इसमें है हल्का। अरे बाप रे। कोई दिक्कत? नहीं। कुछ आवाज आई? हाँ हाँ? ये वाला मत करो।
इजी इजी ये मत करो। एक सेकंड बस। बहुत दर्द है। कैसा फील हो रहा है अभी? अभी बहुत लाइट फील हो रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। आपकी क्या तकलीफ थी और कितने टाइम से थी, थोड़ा डिटेल में बताइए। मेरी बहुत टाइम से, बहुत सालों से ये प्रॉब्लम चल रही थी सर्वाइकल की, जो कि 2 साल के टाइम पे कभी भी आ जाती थी दोबारा। और अभी जो मुझे आपने ट्रीटमेंट दी है थेरेपी की, उससे बहुत काफ़ी रिलीफ मिल रहा है मुझे, मतलब फील हो रहा है, अच्छा लग रहा है। ठीक है, तो अभी आप जब आए थे हमारे पास, उससे पहले क्या कंडीशन थी और आप एक हॉस्पिटल में गए थे, आप बता रहे थे। मुझे पॉजिटिव था कोरोना, तो मैं तो वैसे भी शिफ्ट होके आई थी, एक पूरे वीक हॉस्पिटलाइज हुई थी। तो उसके बाद थोड़ा सा हीमोग्लोबिन मेरा कम था, क्योंकि मेरे को फाइब्राइड की प्रॉब्लम थी, तो मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम थी, तो मुझे तो होना ही था हॉस्पिटल में। उसके बाद थोड़ा बहुत मुझे फिर सर्वाइकल पेन होने लग गया 1 महीने बाद ही, शायद वीकनेस की वजह से या पता नहीं किस वजह से, या कोविड के कोई हो गए, मतलब मेरे को मतलब वीक कर दिया काफ़ी, तो शायद इसलिए मुझे सर्वाइकल पेन हो गया। लेकिन यहाँ आके मुझे थोड़ा रिलीफ मिला, थोड़ा नहीं काफ़ी। थैंक यू। तो क्या लगता है आपको, इस टाइप की जो प्रॉब्लम्स हैं, इनका मेडिसिन में कोई ट्रीटमेंट है? मेडिसिन में मेरे ख्याल से तो सिर्फ वो पेन किलर्स देते हैं, तो उससे तो नहीं होता है इतना रिलीफ, जितना कि आप जब तक बॉडी को एक मसल्स को आप जैसे जॉइंट को जैसे आवाज़ साउंड के साथ करते हैं, उससे बहुत रिलीफ मिलता है बॉडी को। मतलब पता चलता है कि बॉडी में कुछ हो रहा है, कुछ एक मसल्स काम कर रहे हैं अपने अपने अलग अलग जगह से, मतलब वो भी एक बहुत अच्छी, मतलब बहुत अच्छा फील होता है। ठीक है, तो आपका हमारे ऑडियंस के लिए क्या मैसेज है, क्या सजेशन है? मेरा सजेशन ये है, जिनको बहुत तकलीफ है वो मेडिसिन कम खाए, और जब यहाँ पर आके रिलीफ मिलता है तो वो यहाँ आए, क्योंकि यहाँ पर जब बिना मेडिसिन कौन खाना चाहता, कोई नहीं खाना चाहता मेरे ख्याल से, तो मैं तो बिल्कुल नहीं खाना चाहती, क्योंकि मेडिसिन से कुछ टाइम के लिए रिलीफ मिलता है, ये थोड़ा ज़्यादा लॉन्ग टाइम चलता है। कुछ बैड हैबिट्स होती है, जैसे कि फ़ोन ज़्यादा देखना, मेरा तो वही था, फ़ोन देखना, लैपटॉप में लगे रहना, काम करना, वर्क फ्रॉम आजकल होम है, तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा हो गया बैक पेन। ठीक है। बस एक सेकंड बस। बहुत दर्द है।